कभी सोचा है एक ऐसी जगह जहां प्लेन उड़ते नहीं सोते हैं? यह है एरिज़ोना डेजर्ट यूएसए, जहां हजारों एयरक्राफ्ट बस खड़े रहते हैं, मिलिट्री और कमर्शियल दोनों। एरिज़ोना का ड्राई और गर्म क्लाइमेट एयरक्राफ्ट को रस्ट होने से बचाता है, इसीलिए यह जगह परफेक्ट स्टोरेज स्पॉट है। इस जगह पर वर्ल्ड वॉर 2 के भी कुछ एयरक्राफ्ट खड़े हुए हैं, मतलब 1940s के टाइम के भी। यहाँ कुछ प्लेन्स फ्यूचर यूज के लिए स्टोर होते हैं और कुछ पार्ट्स के लिए तोड़ दिए जाते हैं। इस जगह को कहते हैं द बोनयार्ड, दुनिया का सबसे बड़ा एयरक्राफ्ट पार्किंग लॉट। यहाँ एयरक्राफ्ट स्केलेटन की तरह खड़े रहते हैं। फैक्ट पसंद आया तो लाइक करो और ऐसे ही क्रेजी फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब जरूर करो।